दिखा मुझे ऊपर नंबर लिखा है। तो आज हम खोलेंगे हमारा नया सीरीज। चलिए शुरू करते हैं। और मेरे वीडियो बना रहे हैं मेरे पापा मनीराम के। वाह ऊपर कैसे निकल नहीं पाओ। ऊपर तो पकड़ लीजिए ना। आज निकाले ये छोड़ दो। क्या पकड़ रहे हैं? उठा निकालो ठीक लगा ठीक है। क्या इन लोग सब कुछ कर पाएंगे? क्या लगता है? अरे नहीं अब दुकान लगी। बस ये पकड़ा चल। ओह कलर अच्छा पसंद किया, धन्यवाद। ओम भूर्भुवस्सुः बर्बाद हो गया ब्याज छुटा देती कभी का। तो ये है हमारा फ्रिज रिश्तों के बीरू। तो आपको हम अंदर से जरूर दिखाएंगे क्योंकि आप हमारे सब्सक्राइबर, इसीलिए आपको दिखाएंगे। नहीं होते तो हम क्यों दिखाते बताओ। तो उसको आप दे दीजिए उनको। मम्मी आंटी हो गया तो इसको मम्मी को देते हैं। तो ये जैसे आप देख सकते हैं ऐसे छू देते हैं ना तो बदल जाता है कुछ। अभी नहीं समझ आ रहा है हम लोग को, लेकिन होता है। और ये देखिए अंदर विथ प्लस ट्विन कूलिंग। और यहाँ से अगर आपको बर्फ़ निकालना है तो इसको ऐसे पलट देंगे तो आपको बर्फ़ मिल जाएगा आप लोग को। तो क्या आप कमेंट में बताएं आप बाप को रिकमेंड है फ्रिज देखें नहीं देखें तो थम्स अप दें। और ये जो टेप लगे हुए हैं इनको गंदा कर दिया मैं फ्रिज में। देखिए अंदर भी टीका लगा देते हैं। बस वही मेरे खड़े रहो टीके लगाते रहे। तो ये टेप हमने निकाल दिए हैं और ये डची डची नाजर हमारा फ्रिज खुद आज हमारे घर आ गई। आपका वीडियो खाने में स्वागत है। ये तेल भरते हुए और मैं सामान डालते हैं प्रसन्न हो। ये हमने पहला दूध का पैकेट डाला है। इसको कहाँ डालूंगे? हाँ कृपया नीचे रखिएगा सर। कौन से नीचे? सबसे नीचे नहीं, उसमें नहीं, उसमें पताल वताल जाएगा। अच्छा अभी आमा लुहिम डाल, हाँ डाल देना। ऐसे पलट देना पापा। वही तो उलट दे कि था वही हम रखते। पापा उल्दे वाला ही रखना। अरे वो मां उल्दे वाला ही है। पापा वाला मत डाल, ये बास्केट ला मत डाल, अलग से इसे डाल दे। पलट देना माँ आमला। तो हमारे पापा जो जिनको हम लोग जो दियाते थक गए हैं वो हमारा बात नहीं मान रहे हैं। अरे माँ कैसा नहीं तो उत्का पड़ते अगर उत्की में स्पोस कर दीजिए। देसी डाल लाइट बंद कर। क्या ये काम अलग से कहीं पर रख सकता हूँ? ये काम आप यहाँ रख दीजिए।